हेलो गाइस, हम आ गए हैं वापस एक और बेहतरीन वीडियो के साथ। तो जैसे कि अभी हमने पिछली वीडियो में मेमोरी रेफरेंस इंस्ट्रक्शंस के बारे में देखा था, तो अब इसमें हम उसी को आगे कंटिन्यू करने वाले हैं। तो पहला हमारा जो मेमोरी रेफरेंस इंस्ट्रक्शन होता है वो होता है ऐड का। जो हमारे मेमोरी रेफरेंस इंस्ट्रक्शंस होते हैं उनके लिए हमें फेच सीक्वेंस में थोड़ा बदलाव करना होता है, जैसे कि मैंने आपको पहले दिखाया था। तो उसके लिए मुझे पीसी प्लस प्लस करने के बाद एक तो क्या करना होता है कि जो मेरी आईआर की लास्ट की 12 बिट्स होती हैं वो मुझे एआर में लानी होती हैं, और आईआर की फर्स्ट बिट आई में लेके आनी होती है। तो उसके लिए एक तो मेरे को पहले एक नया रजिस्टर बनाना पड़ेगा आई नाम का, जिसमें मैं वो लेके आऊँगा फर्स्ट बिट, जिससे कि मुझे पता चलेगा कि मेरा जो एग्जीक्यूशन है वो डायरेक्ट होगा कि इनडायरेक्ट होगा। तो आई बनाना है मुझे, एक ही उसका बनाना है, फ्लिप फ्लॉप होगा। ओके, तो ये हो गया मेरा सेव। अब इसको पहले सेव कर लेते हैं साथ ही साथ। अब अब हमें बनाने हैं कुछ माइक्रो इंस्ट्रक्शंस। माइक्रो इंस्ट्रक्शन कौन से बनाने हैं? जो मुझे अपनी फेच सीक्वेंस में डालने हैं, पहले वो बनाते हैं। तो फेच सीक्वेंस के लिए हमें क्या बनाने हैं? एक तो आई आर की 0 से 12 नाम देते हैं हम इसको। ए आर में डालनी है मुझे आई आर की 0 से 11 तक जो बिट है वो डालनी है। फर्स्ट 12 बिट्स जो होंगी वो मेरी 0 से 11 हो जाएंगी। 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, ये मेरी 12 बिट्स हो जाएंगी। तो मुझे ये डालनी है। इसका सोर्स जो रहेगा वो रहेगा आई आर, क्योंकि आई आर से डालनी है। सोर्स की स्टार्ट बिट 1 होगी, और डालनी मुझे कहाँ है? ए आर में डालनी है। उसकी भी स्टार्ट बिट 0 होगी, और नंबर ऑफ बिट मुझे 12 डालनी, 12 डालनी है मुझे। ठीक है, तो ये मेरा बन गया फर्स्ट, जो जिससे कि मेरी जो लास्ट की 12 डिजिट्स जो हैं आई आर की वो ए आर में जाएंगी, क्योंकि उतना ही मेरा हिस्सा एड्रेस या फिर जो वैल्यू होगी वो होगी। तो उसके बाद अब मुझे क्या करना है कि आई आर से आई में वैल्यू लेके आनी है। आई में लानी है आई आर की 15th बिट। ठीक है, 15th बिट लेके आनी है मुझे, आई आर से लेके आनी है। और सोर्स की स्टार्ट बिट 0 होगी। डेस्टिनेशन मेरी आई है, डेस्टिनेशन की भी स्टार्ट बिट 0 होगी, और नंबर ऑफ बिट्स 1 होगी। तो ये मुझे अब फेच सीक्वेंस में ऐड करने हैं दो इंस्ट्रक्शन। फेच सीक्वेंस में चलते हैं, और मेरे ट्रांसफर आर टू आर टाइप के हैं दोनों। पहले तो मुझे आई आर की 12 बिट्स ए आर में डालनी है, और उसके बाद आई आर की एक बिट मुझे आई में डालनी है। तो ये मेरी फेच सीक्वेंस बन गई। इसको सेव कर लेता हूँ साथ साथ, उड़ जाता है कई बार। तो उसके बाद अब मुझे क्या करना है कि ऐड नाम से एक मशीन इंस्ट्रक्शन बनाना है। इसको नाम दे देते हैं ऐड। ठीक है, इसके लिए कुछ फील्ड्स बनाने थे हमें, दिखाया था मैंने आपको पिछली वीडियो में। एड्रेस और ऑप कोड होते हैं, तो एड्रेस बनाते हैं। इसको बड़ा कर लेते हैं थोड़ा। एड्रेस, और इसकी 12 बिट्स होंगी, और एक होगा हमारा ऑप कोड, ये होगा 4 बिट्स का, जो आगे की 4 बिट्स होंगी। ठीक है, तो पहले ऑप कोड आएगा, फिर मेरा एड्रेस आएगा। और अब ऑप कोड मुझे क्या देना है? ऑप कोड मैं दे देता हूँ 1। ऐड का जो ऑप कोड होता है वो 1 होता है डायरेक्ट एग्जीक्यूशन के केस में, और इनडायरेक्ट में 8 ऐड हो जाता है, वो हो जाता है 9। जितने भी मेरे मेमोरी रेफरेंस इंस्ट्रक्शंस में बनाऊंगा उनमें ऐसे ही होगा कि जो डायरेक्ट का होगा वो इसके बाद 2 3 4 5 6 तक जाएगा, और उसके बाद फिर 8 ऐड होता जाएगा इनडायरेक्ट के केस में। जैसे अगर किसी मेमोरी रेफरेंस इंस्ट्रक्शन का डायरेक्ट के केस में ऑप कोड है 1, तो वो हो जाएगा इनडायरेक्ट के केस में 9। अगर किसी का डायरेक्ट के केस में 5 है तो इनडायरेक्ट में उसका हो जाएगा डी। ठीक है, तो इसी तरीके से अब ऐड की इम्प्लीमेंटेशन बनानी है मुझे। इम्प्लीमेंट कैसे करना है? पहले तो मुझे फर्स्ट बिट चेक करनी है आई वाली। तो अगर वो मेरी 0 होगी तो मुझे डायरेक्टली एग्जीक्यूट करना है, मतलब कि जो मेरा एम ए आर से ए आर में नहीं लेके आना है, वरना मुझे एम ए आर से ए आर में लेके आना पड़ेगा, तब मैं उसको इनडायरेक्टली मुझे लेके जाना होगा ना। तो इसके लिए पहले तो मुझे एक टेस्ट कंडीशन चाहिए। माइक्रो इंस्ट्रक्शन में टेस्ट में चलते हैं, और एक बनाते हैं इफ आई इक्वल्स टू 0, तो मुझे डायरेक्ट करना है। ठीक है, रजिस्टर क्या होगा मेरा? आई होगा। स्टार्ट बिट 0 होगी, नंबर बिट्स 1 होंगी। इक्वलिटी का कंपैरिजन करेंगे, वैल्यू 0 से कंपेयर करेंगे, और अगर 0 होती है तो 1 से स्किप कर देंगे। 1 से स्किप करने का क्या मतलब है कि मेरा जो एम ए आर से ए आर में पहले वैल्यू आ रही थी वो स्टेप स्किप हो जाएगा, मतलब कि मेरा डायरेक्टली एग्जीक्यूट होगा। तो उसके बाद और भी माइक्रो इंस्ट्रक्शंस बनाने हैं मुझे, तो वो होंगे मेरे मेमोरी एक्सेस टाइप के, क्योंकि मुझे मेमोरी एक्सेस करनी है। एक तो बनेगा मेरा ए आर में आएगी वैल्यू, एम ए आर से डेटा होगा मेरा
AR और एड्रेस भी होगा मेरा AR ही, AR से ही उठ के और AR में ही आ जाएगी वो वैल्यू, ठीक है। और उसके बाद क्या होगा, एक होगा मेरा DR का, DR में आएगी वैल्यू, डेटा DR में जाएगा और एड्रेस AR से आएगा, ठीक है। इसके बाद अब इसके बाद मुझे एक अरिथमेटिक इंस्ट्रक्शन भी बनाना होगा, क्योंकि ऐड भी तो करना है ना मुझे। ऐड अरिथमेटिक ऑपरेशन होता है, AC में DR प्लस AC स्टोर करवा देना है, ऐड करना है। सोर्स 1 मेरा होगा DR, सोर्स 2 होगा AC और डेस्टिनेशन भी AC होगी। ओवरफ्लो बिट नहीं होगी, कैरी बिट मेरी जो थी, कैरी वाली बिट मैंने अलग से बनाई हुई थी एक, याद होगा आपको पहली, जो अगर आपने रजिस्टर रेफरेंस इंस्ट्रक्शंस देखी होंगी वीडियो, और अगर नहीं देखी है तो जाके ज़रूर देखिए उनको भी। अब करते हैं उसकी इम्प्लीमेंटेशन। ऐड की इम्प्लीमेंटेशन करनी है मुझे। पहले तो मैं टेस्ट करूँगा कि मेरा जो आई की जो फर्स्ट बिट है वो 0 है, तो डायरेक्टली चलना है। आई में 1 वैल्यू है, तो पहले तो मुझे MAR से AR में लेके आना है ना वो वैल्यू, तब उसके बाद मैं उसको DR में डाल पाऊंगा। तो इस वजह से पहले ये आ जाएगा। और अगर मेरा 0 होगा तो वो ये वाला स्टेप स्किप कर देगा, मैंने ओमिशन दिया है 1, तो ये वाले पे आ जाएगा सीधा, तो कोई दिक्कत की ये बात नहीं है, ठीक है। और उसके बाद क्या करना है, अरिथमेटिक टाइप का बनाया था मैंने, ऐड करना है, ऐड भी तो करना है, मेन काम तो मेरा ऐड करने के लिए ही बना रहा हूँ इसको। उसके बाद एंड हो जाएगा। तो ये हमने बना लिया अपना ऐड इंस्ट्रक्शन। ऐड इंस्ट्रक्शन मैं आपको चला के पिछली वीडियो में दिखा ही चुका था। तो अगली वीडियो में हम आगे कंटिन्यू करने वाले हैं एंड और LDA, STA, BUN, BSA, ISZ, बहुत सारे होते हैं मेमोरी रेफरेंस के भी, तो उनके साथ हम कंटिन्यू करेंगे। आगे आपको उनके बारे में भी समझ में आएगा। और अगर आपको ये समझने में कोई भी दिक्कत हुई है तो इस वीडियो को दोबारा ज़रूर से देखें। ये जो टॉपिक है मेमोरी रेफरेंस इंस्ट्रक्शन का, ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स है, एक बार में समझ नहीं भी आ सकता है। और अगर आपको दोबारा देखने के बाद भी समझ में ना आए तो कमेंट में अपने डाउट्स ज़रूर पूछना। तो मिलते हैं आपसे ऐसी ही अगली किसी बेहतरीन वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।